हेलो फ्रेंड्स, हम अभी मौसम चेंज हो रहा है तो जैसे हमारे बच्चों को कोल्ड और कोल्ड हो जाता है वैसे ही डॉग्स पपीज में हो जाता है। वैसे ही मेरी कल्याणी को भी हो गया है। मेडिसिन भी लेके आए बट उतना आराम नहीं मिल रहा था, तो हमने नारियल के तेल में अजवाइन डाल के जैसे अपने बच्चों की मालिश करते हैं वैसे इसकी मालिश चालू करी, तो अब इसको थोड़ा आराम है। तो आप भी ट्राई करो, घर पे मसाज करो, इसको रिलीफ मिलेगा। छोटे जो पपीज हैं उनको, और ये ऑयल चाटेंगे भी उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होएगा। और कोकोनट ऑयल के बहुत से बेनिफिट्स रहते हैं डॉग्स में। ऐसे करके मॉलिश करो कि मेरा छोटा सा बेबी मिला खड़े